आज हम किंगडम मोलस्का के एग्जाम्पल सीखेंगे। इसकी ट्रिक है पिंक से 8 दांत आप चाय पी लो। पिंक डाटा पियरली ऑस्टर सेपिया कटल फिश ऑक्टोपस डेविल फिश डेंटिलम टस्क शेल एप्लाइसिया सी हॉर्स कीटोफोरा काइटन पीला एप्पल लॉजिको स्क्वाड। अब इसकी ट्रिक है पिंक पियर सेपिया पिया का कतल ऑक्टोपस डेविल होता है डेंटिलम मतलब दांत और टस्क यानी हाथी के दांत एप्लाई ऑन हेयर कीटोफोरा कीटोन ईजी है पीला एप्पल और लॉजिको स्क्वाड। थैंक यू गाइस, कीप सपोर्टिंग एंड सब्सक्राइब।